बदलते मौसम में अगर आप भी खांसी जुकाम से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आज मैं आपके साथ दो ऐसे घरेलू नुस्खे शेयर कर रही हूँ जिसको इस्तेमाल करने के बाद आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलने वाला है और खांसी जुकाम आपका छूमंतर हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो इस तरह की और भी मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं पहला घरेलू नुस्खा। पहले घरेलू नुस्खे के लिए यहाँ पर मैंने बादाम लिए हैं। अभी मौसम थोड़ा ठंडा ही है, ज़्यादा गर्मी नहीं आई है, तो थोड़ा सा मौसम चेंज होना शुरू हो गया है, जिसमें कि क्या होता है कि हम लोग अक्सर खांसी जुकाम हो जाता है। छोटे बच्चे हैं उनको तो रहता ही है ठंडे मौसम में। तो जो बादाम है ना, कभी आपने यूज़ नहीं किया होगा, करके नहीं देखा होगा कि बादाम से हम कैसे खांसी जुकाम को ठीक कर सकते हैं। बहुत ही ईजी रेसिपी है और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। क्या तरीका है, मैंने यहाँ पर 1 कटोरी बादाम ले लिया इस तरीके से। और बादाम जो होते हैं ना, काफ़ी मतलब इसमें गुड फैट्स होते हैं, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, दिमाग के लिए बहुत अच्छा होता है, साथ ही मतलब गरमाई देता है ठंड में। अगर छोटा बच्चा है तो भी आप उसे दे सकते हैं, बड़ा है बुजुर्ग है वो भी इसे ले सकते हैं। तो 1 कटोरी मैंने यहाँ पे क्या किया है, बादाम ले लें, कोई से भी बादाम जो भी अवेलेबल हो आप ले लीजिएगा। अब चलते हैं गैस की तरफ, क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली जिसके अंदर मैं नमक डालने वाली हूँ। यहाँ पर मैं टाटा वाला नमक डाल रही हूँ। सेंधा नमक हो तो ज़्यादा बेटर है, वो यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ये वाइट वाला नमक था, टाटा नमक जो आता है वही था, या कोई भी नमक आपके पास हो वो यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मैंने नमक डाला है कढ़ाई में और ये 1 कटोरी बादाम इसके अंदर डाल दिया है। गैस को एकदम लो पे कर देंगे और इस तरीके से इसे लगातार चलाते रहेंगे। धीरे धीरे आप क्या देखेंगे, जो नमक है उसका कलर चेंज होता जाएगा और धीरे धीरे जो बादाम है वो पकना शुरू हो जाएंगे। बस इस तरीके से आपको करना है और 5 मिनट पहले लगातार इस तरीके से आपको चलाते रहना है। और गैस को ना यहाँ पे लो मीडियम पे आपको रखना है, लो और मीडियम के बीच में। यहाँ पर अगर चला रहे हैं लगातार, नहीं लगातार चला रहे हैं तो बिल्कुल लो पे रखना है। तो जब 5 मिनट हो जाएंगे ना, आपको इसमें से चटकने की आवाज़ आने लगेगी, बादाम ना चटकने लगेंगे, जिससे क्या पता चलता है कि जो बादाम है वो पकना शुरू हो गए हैं। इनमें ना क्रैक्स आने लगेंगे और चट चट की आवाज़ आने लगेगी। जब इसमें क्रैक्स आ जाएं उसके बाद आपको हल्का हल्का सा पानी इसके अंदर डालना है। पानी डालने की वजह से क्या होगा, जो बादाम है ना वो नमक से कोट हो जाएंगे, उसके ऊपर हल्की सी कोटिंग आ जाएगी। और इस तरीके के बादाम आपने देखा होगा रोस्टेड मार्केट में भी मिलते हैं। तो बस उसी तरीके से हमें इसे तैयार करना है। तो यहाँ पर ना साथ साथ में, नमक के साथ साथ में जो बादाम है वो पकते भी जा रहे हैं और जो नमक की कोटिंग है वो भी बादाम पर होती जा रही है। तो मुझे लगा कि शायद इतना अच्छे से हुआ नहीं है, तो मैंने 1-2 बार और पानी इसमें इस तरीके से हल्का हल्का सा स्प्रिंकल कर दिया है। ज़्यादा पानी भर के नहीं डालना है, बिल्कुल हल्का हल्का इसका छींटे मारनी है आपको और धीरे धीरे इस तरीके से इसको पकाते जाना है। अब कितना पकाना है वो बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर जब बादाम का कलर चेंज होने लगे ना, हल्का हल्का सा छिलके का कलर जब चेंज होने लगे, दिखने लगे, इसका मतलब आपका जो बादाम है वो पक गया है। और इसमें ना क्रैक्स भी नज़र आएंगे, आपको लाइनें नज़र आएंगी कि चटक गया है। बस ये स्टेज है जहाँ पर आपको गैस को बंद कर देना है। देखिए बादाम का कलर, छिलके का कलर भी थोड़ा सा डार्क हो गया है और इसमें क्रैक्स भी आ गए हैं। तो यहाँ पर जो बादाम है वो बहुत अच्छे से पक चुका है। अब मैंने ये जो जाली वाले पलटा होता है हमारा, स्पैटुला होता है, इसे लिया है ताकि नीचे से ना नमक सारा निकल जाए, एक्स्ट्रा नमक जो भी हो वो निकल जाए। सिर्फ बादाम बादाम हम इस तरीके से निकाल लेंगे और ये बहुत ही बढ़िया हमारे बादाम तैयार हो गए, जिसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। कैसे इस्तेमाल करना है वो भी आपको बताऊंगी। और ये जो बचा हुआ नमक है ना, इसका कलर देखिए, ये ना काफ़ी काला काला सा हो जाता है, इसको फेंकना नहीं है, इसे आप बेकिंग में यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारी बेकिंग की वीडियोज़ भी मैं अपने चैनल पर डालती रहती हूँ कि इस तरीके से आप घर पर बेकिंग कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए यहाँ पर देखिए बादाम बहुत अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, कलर भी चेंज हो गया है, अंदर से पक चुके हैं और इस पर हल्की हल्की सी नमक की कोटिंग हो गई है। इन केस आपको लगे कि इसमें बहुत ज़्यादा नमक चिपक गया है तो आप इसे हल्का हल्का सा कपड़े से रब भी कर सकते हैं, जिससे कि एक्स्ट्रा नमक निकल जाए। अब ये जो रेमेडी है ना, ये कौन लोग यूज़ कर सकते हैं वो पहले जानना ज़रूरी है। छोटे बच्चों को आप दे सकते हैं, बड़ों को, किसी को भी दे सकते हैं। जब भी आपको लगे कि खांसी जुकाम है तो आपको क्या करना है, 3 से 4 बादाम इस तरीके से लीजिएगा नमक लगे हुए और इसको चबा के खाना है। छोटा बच्चा है तो वो भी खा सकता है आराम से, बड़े भी खा सकते हैं। अगर आपको बीपी की प्रॉब्लम है तो आपको ये बादाम नहीं खाना है, बाकी कोई भी लोग इसे खा सकते हैं, आपको तुरंत आराम मिलेगा इससे और आपको चबा चबा कर खाना है। चलिए नेक्स्ट रेमेडी देख लेते हैं।
नेक्स्ट रेमेडी के लिए मैंने यहाँ पर एक लहसुन लिया है, लहसुन की एक कली ली है, जिसको मैंने इस तरीके से बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। और बस इस तरीके से, ज़्यादा नहीं लेना है, मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको बना कर दिखा रही हूँ। एक कोई भी बर्तन ले लीजिए, गैस पे रख दीजिए, उसके अंदर आपको 1 गिलास पानी इस तरीके से डाल देना है। अब जो हमने लहसुन बारीक काट के रखा था ना, वो लहसुन इस पानी के अंदर आपको डाल देना है। अब जो लहसुन होता है ना, एंटीबैक्टीरियल होता है। जो भी आपके गले में खराश हो रही है या कफ हो गया है, खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है, तो ये इन्फेक्शन को दूर करता है। तो ये कीटाणुओं को मारता है जिसकी वजह से इन्फेक्शन हुआ है। तो ये बहुत ही अच्छा काम करता है। गरम तासीर का होता है, जिससे अंदर ठंड बैठ गई है तो वो भी निकल जाती है। साथ में हाफ टी स्पून आपको हल्दी पाउडर लेना है। कच्ची हल्दी है तो वो भी ग्रेट करके डाल सकते हैं, ज़्यादा बेटर है। नहीं है तो ये पाउडर भी अपना जो घर में हम इस्तेमाल करते हैं हल्दी, वो भी यूज़ कर सकते हैं। आधी टीस्पून आपको यहाँ पर यूज़ करनी है। अब जो हल्दी होती है वो भी गर्म तासीर की होती है, एंटीबैक्टीरियल होती है, तो ये भी इन्फेक्शन को दूर करती है। साथ ही आपके जो कफ जम गया ना, उसे पतला करके, ये जो रेमेडी मैं बता रही हूँ ना, आपके कफ को पतला करके बाहर निकाल देगी। बहुत ही काम की रेमेडी है। चुटकी भर इसमें आपको फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च डालनी है। और जो काली मिर्च है उसके तो फ़ायदे सभी जानते हैं कि सर्दी जुकाम के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। अब इसको आपको पकने देना है, और जैसे जैसे ये पकेगा थोड़ा सा कम हो जाएगा क्वांटिटी में। इसके बाद आपको एक नींबू लेना है। मैंने यहाँ पे बड़े साइज़ का लिया है, तो जिसे मैं 4 पार्ट्स में डिवाइड कर रही हूँ। छोटा नींबू है तो आधा नींबू आपको इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में काट के इसके अंदर डाल देना है। अब जो नींबू होता है ना, इसके अंदर होता है सिट्रिक एसिड, जो कि इन्फेक्शन को दूर करता है, कीटाणुओं को मारने में मदद करता है। तो अब इस पानी को हमें 1 से 2 मिनट और पकाना है, ताकि इसमें अच्छा सा उबाल आ जाए और जितनी भी चीज़ें हमने डाली है ना, सबका फ्लेवर इस पानी के अंदर आ जाए। 2 से 3 मिनट इसे अच्छे से उबाल लीजिएगा, ताकि इसकी क्वांटिटी भी थोड़ी कम हो जाए और सारे फ्लेवर्स भी इसके अंदर आ जाए। इसके बाद आपको गैस को बंद कर देना है, और अब इसे हम छान लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा कप लिया है, जिसके अंदर मैं इसे छानने वाली। उसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो जाती है पकने के बाद, और ये आपकी रेमेडी तैयार है। पर इसे लेने का क्या तरीका है, कैसे किसे देना है। अगर आप एक एडल्ट है, 18 साल से ऊपर हैं, तो आप ये इस पूरे कप को ना 2 पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिएगा। एक मॉर्निंग में ले सकते हैं, एक शाम को ले सकते हैं। तो आपको क्या करना है, अगर आपको बीपी या शुगर की प्रॉब्लम है तो मैं उसके हिसाब से बताऊंगी। छोटे बच्चे हैं तो इसे कैसे लेना है वो भी मैं बताऊंगी। तो अगर कोई भी आपको दिक्कत है, आप नमक या फिर शहद नहीं ले सकते हैं, तो आप इसे डायरेक्ट भी 2 पार्ट्स में डिवाइड करके हल्का गर्म करके 2 टाइम ले सकते हैं। या फिर अगर आपको मतलब शुगर की कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इसमें थोड़ा सा शहद मिला सकते हैं, पर गरम गरम में मत मिलाइएगा। 2 मिनट रुक कर थोड़ा सा ठंडा हो जाए, फिर आपको शहद मिलाना है। ठीक है। जो शुगर पेशेंट हैं वो इसमें नमक मिला सकते हैं, और जिनको बीपी की प्रॉब्लम है वो इसमें शहद मिला सकते हैं। अब जो शहद होता है ना, ये भी एंटीबैक्टीरियल होता है, खांसी जुकाम के लिए बहुत अच्छा होता है। तो इस तरीके से आप शहद मिला के ले सकते हैं बीपी वाले, और जो शुगर वाले हैं वो नमक मिला के ले सकते हैं। 2 से 3 बार आप इसे लीजिए। बच्चे हैं तो 4 बार दे सकते हैं।